अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम एक नेक औरत के बारे में बताने वाले हैं। जब उनका इंतकाल हुआ और उन्हें दफन कर दिया गया, तब उनके कब्र से कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ आने लगी। दोस्तों, ऐसा क्यों हुआ, इसकी क्या वजह है, आइए हम आपको बताते हैं। अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो ज़रूर लाइक कर लें और हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और आइंदा ऐसे ही दिलचस्प वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल की घंटी को क्लिक करना ना भूलें। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस वाक़या को जिन्होंने बयान किया है वो कहते हैं, एक बार उनके दादा एक कब्र के पास से गुजर रहे थे तो कब्र के अंदर से तिलावत कुरान मुकद्दस की आवाज़ आ रही थी। आवाज़ इतनी ज़्यादा खूबसूरत और दिल को सुकून देने वाली थी कि वो एकदम जाके रुक गए। उस कुरान की तिलावत को सुनने लगे। उसका ईमान तारो ताज़ा हो गया। ये सिर्फ एक दिन की बात नहीं है। जब भी उनके दादा उस कब्र के करीब से गुजरते, उन्हें वही आवाज़ आती थी और वो आवाज़ किसी औरत की थी। पूछने पर पता चला ये कब्र कई सालों पुरानी है। दोस्तों, कहा जाता है ना, जब ऐसे वाक़यात होते हैं तो इंसान के अंदर तजस्सुस पैदा हो जाती है कि हम भी पता लगाए कि इसके पीछे वजह क्या है। अब उनके दादा कहने लगे, इतनी बार इस कब्र के पास से गुजरा हूँ, सुभान अल्लाह, जो औरत इस कब्र के अंदर मौजूद है यकीनन नेक तो रही होगी, तभी तो कुरान पाक की तिलावत कर रही है। फिर उन्होंने वहाँ के गोरकन से पूछा कि भाई ये बताओ, ये कब्र यहाँ कब से मौजूद है। पूछने से पता चला वो कब्र कई सालों पुरानी है। तो दादा ने पूछा, ये औरत कौन थी। उस गोरकन ने कहा, मैं तो यहाँ नया आया हूँ, बस इतना जानता हूँ ये कब्र काफी सालों पुरानी है, लेकिन ये खातून कौन है इसके बारे में मेरे वालिदा आपको बता सकती है। दादा पुरतजस्सुस थे कि मुझे मालूम करना है। वो कहने लगे, क्या तुम अपने वालिदा से मिला सकते हो। बयान करने वाले भाई कहते हैं, मेरे दादा उन खातून से मिले और उनके पास अदब एहतराम से बैठकर कहा, जिस कब्रिस्तान में आपका बेटा गोरकन है वहाँ पे एक कब्र है, वो यकीनन एक औरत की कब्र है। वहाँ से एक औरत की कुरान की तिलावत सुनने की आवाज़ आती है। दादा उनसे पूछा, क्या यहाँ पे कोई रहता है जो बहुत नेक और ईमानदार और ईमान वाली थी। वो कहने लगी, हाँ मुझे याद है, मैं उस वक्त बहुत छोटी सी बच्ची थी। हम सारी बच्चियाँ कुरान पाक की तालीम हासिल करने जाती थी। वो हमें कुरान पाक की तालीम देती थी। अल्लाह ने उनको ये नेमत बख्शी थी। कुरान पाक बहुत ही खुश मिजाज होके पढ़ाया करती थी। ऐसे ही नहीं कि वक्त गुजारी या पैसों के लिए नहीं पढ़ा रही थी, बल्कि उन्होंने उस कुरान पाक की इज्जत की है। मैंने वो एहतराम कम ही लोगों में अपने आँखों से देखा है। वो हमें कुरान की तालीम देती थी, बल्कि खुद भी दिलदार और इबादत गुजार खातून थी। उन्होंने यही एक अमल नहीं किया था, बल्कि उनके पड़ोस में एक हिंदू खानदान रहता था। उस हिंदू खानदान को मुसलमान से बहुत नफरत थी, लेकिन वो खातून उनके पड़ोसी होने के हैसियत से उनके साथ बहुत अच्छा सलूक करती थी। इतना अच्छा सलूक करती थी बल्कि उनको न अच्छा सलूक करती थी बल्कि उनको खाना भेजती, बल्कि उन सबका अच्छा ख्याल रखती। एक बार ऐसा हुआ कि वो कुरान पाक का तिलावत कर रही थी तो उस घर की एक हिंदू खातून उनके घर के सामने से गुजर रही थी। उसने कुरान की तिलावत की आवाज़ को सुना, जो बहुत खूबसूरत आवाज़ थी। तिलावत पाक की आवाज़ बाहर आ रही थी। वो चुपचाप तिलावत की आवाज़ सुनने लगी कि ये क्या पढ़ रही है। उसे कुछ भी समझ नहीं आया। दूसरी बार फिर गुजरी, दूसरी बार भी कुछ समझ नहीं आया।
कि कौन सी जबान में है और क्या पढ़ रही है, लेकिन जो भी पढ़ रही है मेरे दिल को सुकून मिल रहा है। उस औरत ने उसी वक्त दरवाजा खटखटाया और अंदर दाखिल हो गई और कहा, मैं आपसे कुछ पूछ सकती हूँ? नेक खातून ने कहा, जी पूछिए। तो उस हिंदू औरत ने कहा, आप जो कुछ भी पढ़ रही थी वो क्या है? उन्होंने कहा, ये अल्लाह का पाक कलाम है, ये शिफा है, ये कुरान है। अल्लाह ताला ने हमारे लिए रहनुमाई का एक जरिया हमारे दरमियान भेजा है। तो वो कहने लगी, इसका क्या मतलब जो आप पढ़ रही हो? उन्होंने कहा, अल्लाह पाक की तारीफ, अल्लाह पाक की हम दोनों सना, अल्लाह पाक ने जिसको हम सब एक मानते हैं, जो हमारे लिए काफी है। उन्होंने हमारे दरमियान रहनुमाई के लिए किताब दीन है, जिसको पढ़कर हम दीन और दुनिया की समझ हासिल करते हैं, और ये किताब जब हम मर जाए उसके बाद भी मदद करती है। तो वो हिंदू औरत कहने लगी, क्या आप मुझे भी कुरान पढ़ना सिखाएंगी? तो उस नेक खातून ने कहा, हाँ बिल्कुल, मैं जरूर आपको सिखाऊंगी, लेकिन क्या आप मुसलमान होना चाहेंगे? उस औरत ने कहा, मैं ये सोच के बताऊंगी। ये कहकर वो वहाँ से चली गई। लेकिन आप अल्लाह ताला की करनी देखिए, दिल में रोशनी की एक लहर आ चुकी थी। इत्तेफाक से उसका शोहर घर पे नहीं था और उसकी बेटी को किसी जहरीले कीड़े ने काट लिया और औरत के पास कोई तरीका नहीं था और कोई हकीम भी मौजूद नहीं था। उसी नेक खातून के पास आई और कहा, मेरी बेटी मौत के मुंह में है, क्या उसके लिए कुछ कर सकती है? आप मेरी मदद कर सकती है। वो नेक औरत फौरन चादर ओढ़ कर उसके घर आई और कहा, आप यकीन करोगी जो मैं करूंगी? तो वो औरत ने कहा, जो कुछ करना है करो, बस मेरी बेटी को ठीक कर दो। तो उस औरत ने कहा, मौत और हयात अल्लाह पाक के प्यार में है, मैं कोशिश करूंगी। उसी वक्त पानी एक गिलास मंगवाया, उसमें सूरे फातिहा पढ़कर फूंक मारी और दम किया हुआ पानी उस बच्ची को पिलाया गया। अल्लाह ताला का कुदरत, उस बच्ची ने उसी वक्त आंखें खोली। ऐसा लगा कि किसी जहरीले कीड़े ने काटा ही ना हो। ये देख के वो हिंदू औरत इतना मुतासिर हुई कि कहा, मुझे फौरन मुसलमान कीजिए, मुझे कलमा पढ़ाइए। इसके बाद वो कलमा पढ़कर मुसलमान हो गई। ये खबर दूर दूर तक फैल गई और न जाने कितने गैर मुस्लिम खानदानों ने इस खातून के हाथों मुसलमान हो गए। जब वो नेक औरत दुनिया से गई तो अल्लाह ताला ने उसका दर्जा इतना बुलंद किया कि जब उनकी मैयत कब्रिस्तान में ले जाई जा रही थी तो हजारों की तादाद में लोग जनाजे में शरीक थे। हर किसी की आंखें अश्कबार थी, क्योंकि उस खातून ने कभी भी किसी को आजारी नहीं की थी। वो बेवा थी। ऐसे ही अपनी पूरी जिंदगी को उन्होंने गुजार दिया। उनका गुजर कुरान पाक पढ़ा के ही होता था, लेकिन उन्होंने कभी किसी से पैसे नहीं लिए। जब उनकी मैयत को दफनाया जा रहा था, आप यकीन नहीं करोगी, वो कब्र जैसे गैबी मदद हो ऐसी मखलूक जो इंसानों से मिलकर कब्र तैयार कर रही हो, बहुत आसानी के साथ कब्र तैयार हो गई और इतनी ही आसानी के साथ दफनाया गया। और जैसे ही लोग वहाँ से गए, उस कब्र से कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ें आने लगी, क्योंकि वो बहुत खूबसूरत तिलावत कर रही थी। अस्सलाम वालेकुम।